हेलो फ्रेंड्स, इस बदलते मौसम में हर कोई अपने तबीयत से परेशान है। कोई सर्दी खांसी जुकाम से तो कोई बुखार और खराश से। आज मैं आप लोग के लिए लाई हूँ एक ऐसी रेमेडी जिसको पी के आपकी हर परेशानी चुटकियों में गायब हो जाएंगी। एक ऐसा काढ़ा बताऊंगी जो मिनटों में बनके तैयार हो जाएगा और ये इम्यूनिटी बूस्टर भी है। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। मैं हूँ फिजा एंड वेलकम टू FN किचन। काढ़ा बनाने के लिए मैंने गैस पे पैन रख लिया है और गैस की फ्लेम को ऑन कर लिया है। पैन में मैं 1 गिलास पानी डालूंगी। आपको जितना कप काढ़ा बनाना हो आप हिसाब से पानी डालें और उस हिसाब से सामान कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैं यहाँ पे 1 कप का माप बता रही हूँ। उसके बाद 2 चुटकी चाय पत्ती डाल लूँगी, 1 चम्मच चीनी डालूँगी और 1 चुटकी जितना नमक डाल लूँगी। फिर यहाँ पे मैंने कुछ खड़े मसाले लिए हुए हैं, जिसमें आधा चम्मच अजवाइन, 4 से 5 तुलसी के पत्ते, 1 तेजपत्ता, 1 बड़ी इलायची, 7 से 8 काली मिर्च, 2 लौंग, 1 छोटा टुकड़ा अदरक का और 1 छोटी सी टुकड़ी दालचीनी का लिया हुआ है। अब इसमें हम अजवाइन को डाल लेंगे, तेजपत्ता को डाल लेंगे और तुलसी के पत्ते को हाथ से तोड़ तोड़ के डाल लेंगे और बाकी खड़े मसाले को ओखली में कूट के डाल लेंगे। कढ़ाई में उबाल आ चुका है। गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और खड़े मसाले को मैंने कूट के डाल दिया है और अदरक को भी कूट के डाल लूँगी। अब इसको लो फ्लेम पे 10 मिनट तक पकने दें। आप इसको ज़रूर बना के ट्राई करिए, ये बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। ये इम्यूनिटी बूस्टर भी है। इसको दिन में 2 से 3 बार पी सकते हैं। घर में बच्चे, बूढ़े, बड़े हर कोई इस काढ़े को पी सकता है और इसको बनाना बहुत ही आसान होता है और घर में रखी हुई चीज़ों से बनके तैयार हो जाता है। घर में जब भी किसी को सर्दी जुकाम खांसी बुखार खराश हो, आप इस काढ़े को ज़रूर बना के पिलाएं, बहुत आराम मिलेगा। आप देख सकते हैं काढ़ा कितने अच्छे तरीके से उबल रहा है। काढ़ा आधा हो चुका है। अब गैस की फ्लेम को बंद कर लेंगे। अब हम इसको टी स्ट्रेनर की मदद से स्ट्रेन कर लेंगे। आप एक बार ज़रूर बनाएं। थैंक यू फॉर वॉचिंग।